हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल सचिन ऑन व्हील। सो कैसे आप सब लोग? आई होप बढ़िया होंगे। और आज हम जा रहे हैं एमपी नगर केटीएम के शोरूम। क्या है ना, हमारे बेचारे अंशु भाई, उनकी गाड़ी में ना प्रॉब्लम आ गई है, तो बेचारी उसको देखने जाना है कि वेंटिलेटर पे तो नहीं रखी हुई है। अगर रखी है तो उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाया जाएगा। मगर यार हैरत वाली चीज़ है भाई, गाड़ी को लिए हुए 1 से 1.5 महीना हुआ है, मैक्स टू मैक्स 1.5 महीना। वो गाड़ी के इंजन में प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो गई है और रनिंग होगी मुश्किल से 1200 किलोमीटर के समथिंग। अब शोरूम वाले बोल तो रहे हैं कि उसे फिक्स करके देंगे, अब देखते हैं क्या करते हैं बाकी। और गाइस, बारिश का ना मौसम हो रखा है और हम ना आज रेनकोट पहन के निकले हुए हैं कि बारिश हो सकती है। और वैसे हो क्या सकती है, वैसे कुछ देर पहले ही बंद हुई है। आए हाय। वो तो गाइस, हम पहले जाके गाड़ी के ओनर अंशु भाई को उठाएंगे, उर्फ चेन सिंह को। वैसे अंशु भाई से बात तो हुई है कि आज फ्यूलिंग अंशु भाई कराएंगे, बाकी देखते हैं। अगर कराते हैं तो लगभग गाइस कुछ पेट्रोल है, मगर फिर भी एटलीस्ट 1800-2000 रुपये का पेट्रोल तो फिर भी डल जाएगा। गाइस वैसे काफ़ी मज़ा आ रहा है ना, थोड़ा सा रश हो रखा है ड्राइव करने में। एक्सीलेंट। हाय हाय रे, क्या कहने भाई, इसके क्या कहने। ऐसा क्यों लग रहा है कि इसने पीछे से कीचड़ का बाबा कर दिया। ये देखो हाथ गंदे हो चुके हैं। यार गाइस, इसका कोई सॉल्यूशन दो यार मेरे को। इसकी टेल टाइडी लगा रखी है, नंबर प्लेट लगा रखी है कि कीचड़ ना फेंके, इसके बावजूद भी भयानक कीचड़ फेंक रही है। गाइस देखो, हमें भी वाइल्ड कार्ड एंट्री मिल गई। गाइस, हम ये वाला ना रेनकोट जो पहन रखा है, ये हम देंगे अंशु भाई को, और उनका जो है वो अपन पहनेंगे। रोड ना सारे गीले हो रखे हैं यार। एक तो भाई भगाने में मजा बड़ा आ रहा है, मगर भगा नहीं पा रहा है, कीचड़ फेंक रही है पीछे से। ये रहे अंशु भाई। ओ बड़ी,
ओ आ जाओ काके। ओ जी चंगा, सीधी लाइन है। चल ठीक है। अरे ये भैया ये क्यों? सो गाइस, अंशु भाई को पहना दिया अपना रेनकोट और उनका अपन ने पहन लिया है। अब बैठेंगे पीछे। अरे मैडम को तुम रफाइल हो रखी हो। वो तेरी माँ की बहन की। भाई पेंट गंदे हो गए दोनों के। बाकी रेनकोट पहन रखा था ऊपर से तो ठीक है, कैमरे के लेंस पे आ गया पानी। भाई ऐसे आदमियों को ना पकड़ के मारना चाहिए बुरा। गाइस असी आ चुके हैं एमपी नगर। भाई मज़ा तो बड़ा आ रहा है मगर तेज़ नहीं चला पा रहे, स्लो स्लो चला रहे हैं, होले होले। ओ जी बढ़िया चंगा। इस गली में इधर कहाँ आ गया बे? इधर कब आ गया? अच्छा ओ भाई शोरूम उधर है, सर्विस सेंटर इधर है नीचे। अंशु भाई कुछ कहना चाहेंगे? क्यों, क्या हो गया? यार अंशु भाई की गाड़ी, न्यू गाड़ी खुलेगी अब, कसम से दिमाग खराब कर देता यार, दिमाग खराब कर देता। अभी भाई लोगों ने शूट तो वैसे हमने कर लिया मगर भाई लोगों ने मना किया कि भैया अभी प्लीज़ डालना मत, थोड़ा सा रेपुटेशन का सवाल है, हम आपको मंडे को फिक्स करके देंगे गाड़ी, ऑल ओवर कंडीशन टन करके देंगे, देखते हैं क्या टन करते हैं। अगर बाकी नहीं करते हैं तो अगले ब्लॉग में भाई पूरा डाल देंगे। भाई इन लोगों के लिए कोई सिग्नल नहीं होता क्या यार? सो गाइस अभी हम हैं एमपी नगर, नियर बाय डीबी मॉल। किधर?
वो ढुल्ले तो ढुल्ले ही हैं भाई, क्या करें। तेरा फोन हमेशा गलत जगह ही आता है। सो गाइस अब हम यहाँ से निकल रहे हैं अंशु भाई के फ्लैट पे। फिर इसके बाद जाते हैं घर। गाइस ये तो ना टनल वाली फील आ रही है। भाई बिल्कुल भाई, थैंक यू। क्या करते हो? मैं जॉब करता हूँ। जॉब करते हो? चलो इसको रख लो सिग्नल चालू होने में। सचिन ऑन व्हील्स। व्हील्स। हाँ ठीक है। पकड़ के बैठ जाओ चचा। भाई आज ना दो न्यू सब्सक्राइबर मिले, बढ़िया लगा। ओ भाई बहुत लंबी, भाई बहुत ज्यादा भीड़ हो रखी है यार। भाई क्या तो पब्लिक के रिएक्शंस आ रहे हैं भाई। हाँ कहाँ बैठी? हाँ ना, ये रहा सचिन ऑन व्हील्स के नाम से। 80 किलोमीटर में लगभग 7-7.5 लीटर। इधर तो 2 लीटर में काम हो जाता है। इसका नहीं होता यार। ठीक है भाई। तू सही से बैठ। चाय पियेंगे यार बीकानेर पे यार। पिएगा लाले चाय? सो गाइस अंशु भाई को छोड़ दिया है, अब निकलने की ये लाइन घर की।
सो गाइस इस ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं और मिलते हैं अगले ब्लॉग में।